क्विक टेल चैनल में आपका स्वागत है। विलो क्रीक की शांत घाटी में, जहां नदी तरल चांदनी की एक सर्पीली रिबन की तरह जंगली फूलों के बहुरूप दर्शक से भरे घास के मैदानों से होकर गुजरती थी, लिली रहती थी। उसकी आत्मा भोर के पहले प्रकाश की तरह चमकीली उन जीवंत रंगों में अपनी आवाज पाती थी जो उसके कैनवस पर नृत्य करते थे। उसकी आंखें सुबह के ठीक बाद गर्मी के आसमान के रंग की एक गहरी गहराई रखती थीं, जो उसके परिवेश की शांत सुंदरता को दर्शाती थी। उसके दिल की शांत कविता का एक दर्पण। उसके हाथ नाजुक फिर भी मजबूत कैनवस पर नृत्य करते थे, उसके आसपास की दुनिया की क्षणिक सुंदरता को पकड़ते थे। प्राचीन विलो के माध्यम से हवा की फुसफुसाहट, नदी की सतह पर नाचती हुई धब्बेदार धूप, सूर्यास्त का क्षणिक लाल होना जो आकाश को आग और गुलाब के रंगों में रंग देता था। लिली के दिन एकांत और सृजन की एक शांत सिम्फनी थे। उसकी आत्मा और कैनवास के बीच एक नृत्य, उसके आसपास की दुनिया के साथ एक मौन बातचीत। उसे सरसराहट वाली पत्तियों, नदी की कोमल गुनगुनाहट और पक्षियों के गीतों में सांत्वना मिली। प्रत्येक स्वर उसके जीवन की भव्य पेंटिंग में एक ब्रश स्ट्रोक था। उसकी पेंटिंग उसकी कोमल आत्मा से भरी हुई केवल परिदृश्य का प्रतिनिधित्व नहीं थी, बल्कि उसकी आत्मा की अंतरंग अभिव्यक्तियां थीं। प्रत्येक स्ट्रोक उसके दिल की गहरी लालसाओं की फुसफुसाहट, रंग और प्रकाश में लिखी गई एक मौन कविता, दुनिया में पाई जाने वाली सुंदरता का प्रमाण थी। एक दोपहर जब वो नदी के किनारे बैठी थी, पानी की सतह पर प्रकाश के क्षणिक नृत्य को पकड़ रही थी, एक मधुर मंत्रमुग्ध कर देने वाली धुन उसकी ओर बहती हुई आई। यह एक बांसुरी की आवाज थी, जिसकी धुनें दूर देशों और शांत सपनों की कहानी बुनती थी। एक भाषा जो आत्मा से बात करती थी, भावनाओं की गहराई का पता लगाने का एक कोमल निमंत्रण। संगीत से आकर्षित होकर उसने थॉमस को देखा, जो एक यात्री था जिसकी आंखें ढलते सूरज की तरह गर्म थीं, और एक मुस्कान जो एक शांत समझ रखती थी, एक ऐसा ज्ञान जो उसके भीतर गहराई से गूंजता था, पहचान की एक चिंगारी। वो एक प्राचीन ओक की छाया में बैठा था, उसकी बांसुरी उसके होठों पर टिकी हुई थी, उसकी नज़र नदी पर टिकी हुई थी, और फिर उस पर उसकी आंखें दोपहर की नरम चमक को दर्शाती थीं, उस समान आत्मा की एक मौन स्वीकृति जिसे उसने पाया था। थॉमस एक संगीतकार जिसका दिल खुली सड़क के लिए तरसता था, एक घुमक्कड़ जो दुनिया के शांत कोनों में छिपी धुनों की तलाश में था, ने विलो क्रीक के शांतिपूर्ण आलिंगन में एक क्षणिक राहत पाई थी। उसकी बेचैन आत्मा के लिए एक अभयारण्य। उसका संगीत उसकी आत्मा का प्रतिबिंब, यात्राओं और सपनों, प्रेम और लालसा, दिल की मौन कविता की बात करता था, एक भाषा जो शब्दों से परे थी। उसने लिली की पेंटिंग में एक समान आत्मा देखी, एक आत्मा जो सुंदरता की अनकही भाषा को समझती थी, आत्मा की मौन सिम्फनी, एक संबंध जो सतह से परे था। उनकी बातचीत कोमल फुसफुसाहट के रूप में शुरू हुई, जैसे एक नरम हवा में पत्तियों की सरसराहट, आत्माओं का एक शांत आदान प्रदान, दिल की मौन भाषा का एक साझाकरण। उन्होंने कला और संगीत के बारे में बात की, सूर्यास्त के रंगों और एक धुन के स्वरों में छिपी कहानियों के बारे में, उन सपनों के बारे में जो उनके आंतरिक परिदृश्यों को चित्रित करते थे, आशाओं और भय के बारे में जो उनके जीवन को आकार देते थे। उन्होंने अपने सपने, अपनी उम्मीदें और अपने शांत डर साझा किए, एक दूसरे में एक सांत्वना पाई जिसे उन्होंने कभी नहीं जाना था। उनके दिलों के लिए एक सुरक्षित आश्रय, एक ऐसी जगह जहां उनकी आत्माएं आराम कर सकें। लिली की पेंटिंग थॉमस के संगीत के लिए एक कैनवास बन गई, और उसकी धुनें उनकी कला के लिए एक साउंड ट्रैक, उनकी आत्माओं का एक सामंजस्यपूर्ण मिश्रण, उनकी साझा भावनाओं की एक सिम्फनी बन गई। जैसे जैसे दिन सप्ताह में बदल गए, उनका बंधन गहरा होता गया। उनके दिल नदी के किनारे के प्राचीन विलो की जड़ों की तरह आपस में जुड़ गए। उनका जीवन साझा सपनों और शांत क्षणों से बुनी एक टेपेस्ट्री बन गया, उनके बढ़ते संबंध की सुंदरता का प्रमाण। उन्होंने विलो क्रीक के छिपे हुए कोनों की खोज की, गुप्त घास के मैदानों और एकांत झरनों की खोज की। प्रत्येक स्थान उनके बढ़ते प्यार की सुंदरता का प्रमाण था, उनके सामने आने वाले रोमांस के लिए एक मंच। थॉमस अपनी बांसुरी बजाता, उसकी धुनें लिली की पेंटिंग के चारों ओर बुनी जाती, उनकी सुंदरता को बढ़ाती, उन्हें जीवंत करती। प्रत्येक स्वर उनके साझा दुनिया के कैनवास पर एक ब्रश स्ट्रोक होता, उनकी भावनाओं की एक जीवंत अभिव्यक्ति। लिली बदले में अपनी कैनवास पर उसके संगीत का सार पकड़ती, स्वरों को जीवंत रंगों और सुंदर स्ट्रोक में अनुवादित करती। प्रत्येक रंग उनकी साझा धुन में एक स्वर होता, उनकी सामंजस्यपूर्ण आत्माओं का एक दृश्य प्रतिनिधित्व। उन्होंने स्वरों और रंगों के बीच की चुप्पी में एक साझा भाषा पाई, दिल की एक भाषा जो शब्दों से परे थी, समझ की एक मौन सिम्फनी, एक संबंध जो बोले गए शब्द से परे था। थॉमस ने लिली की कोमल आत्मा में एक घर पाया, और लिली ने एक धुन पाई जो उसकी आत्मा के साथ गूंजती थी, एक सामंजस्य जिसने उसके भीतर के खालीपन को भर दिया, एक जुड़ाव की भावना जिसके लिए वह लंबे समय से तरस रही थी। एक शाम जब गोधूली ने आकाश को नीलम और सोने के रंगों में चित्रित किया, थॉमस ने लिली का हाथ थामा। उसका स्पर्श कोमल था, उसकी नज़र एक कोमलता से भरी हुई थी जिसने उसके दिल को फड़फड़ा दिया, एक प्यार जो ढलते सूरज की नरम चमक की तरह विकीर्ण हुआ, एक गर्मी जिसने उसकी आत्मा को भर दिया। लिली
उसने शुरू किया। उसकी आवाज़ नदी की गुनगुनाहट की तरह नरम थी। तुम्हारी उपस्थिति मेरी दुनिया को रंगों और धुनों की एक सिम्फनी से भर देती है, एक सामंजस्य जो मुझे कभी नहीं पता था कि मौजूद है, एक पूर्णता की भावना जो मैंने कभी महसूस नहीं की। मेरा दिल जो दूर भटक गया है, आखिरकार तुम में अपना घर पा गया है। लिली की आंखें नदी की तरह गहरे प्यार से भरी हुई उसकी नज़र की गर्मी को दर्शाती थीं, एक प्यार जो गोधूली आकाश की सुंदरता को दर्शाता था, एक जुड़ाव की भावना जो उसने आखिरकार पाई थी। थॉमस, उसने फुसफुसाया, उसकी आवाज़ भावना से कांप रही थी। तुम्हारे संगीत ने मेरी आत्मा को एक ऐसे प्यार से रंग दिया है जिसके बारे में मुझे कभी नहीं पता था, एक धुन जो मेरे गहरे हिस्सों के साथ गूंजती है, एक जुड़ाव की भावना जिसके लिए मैं हमेशा तरसती थी। मेरा दिल जो हमेशा एक समान आत्मा के लिए तरसता रहा है, तुम में अपना घर पा गया है। उनका प्यार घास के मैदानों को सजाने वाले जंगली फूलों की तरह खिल गया, एक शांत कोमल प्यार जो समझ और स्वीकृति की बात करता था, एक प्यार जो हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता गया, उनके संबंध की शक्ति का प्रमाण। उन्होंने विलो क्रीक में एक साथ एक जीवन बनाया, उनके दिन कला और संगीत से भरे हुए, उनकी शामें तारों से भरे आकाश के नीचे बिताई गईं, कहानियां और सपने साझा करते हुए उनका जीवन सरल क्षणों की सुंदरता और कोमल प्रेम की शक्ति का प्रमाण था, उनकी साझा आत्माओं का एक शांत उत्सव। थॉमस का संगीत विलो क्रीक का साउंड ट्रैक बन गया, उसकी धुनें घाटी में गूंजती थीं, उनके प्यार की सुंदरता का जश्न मनाती थीं, प्रत्येक स्वर उनकी साझा खुशी की फुसफुसाहट थी, उनके द्वारा पाए गए सामंजस्य का प्रमाण। लिली की पेंटिंग उनकी साझा खुशी से भरी हुई, उनके जीवन के सार को पकड़ती थीं, कोमलता के शांत क्षणों, साझा हंसी, अनकही समझ, प्रत्येक ब्रश स्ट्रोक उनके स्थायी प्यार का प्रमाण था, उनकी साझा यात्रा का एक दृश्य प्रतिनिधित्व। उनका प्यार सरल क्षणों की सुंदरता, कोमल शब्दों की शक्ति और एक ऐसे संबंध के स्थायी जादू का प्रमाण था जो साधारण से परे था, एक प्यार जो विलो क्रीक से बहने वाली नदी की तरह शाश्वत था, उनकी साझा आत्माओं का एक शांत उत्सव। उन्होंने विलो क्रीक की शांत सुंदरता में अपना हमेशा के लिए पाया। उनका प्यार नदी के कोमल प्रवाह में एक नरम गूंज थी, एक धुन जो हमेशा उन लोगों के दिलों में गूंजती रहेगी जो उनकी कहानी जानते थे। विलो क्रीक के शांत आलिंगन में सद्भाव खोजने वाली दो आत्माओं का एक शाश्वत गीत। चैनल को सपोर्ट करने के लिए कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।